हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। आप सभी को प्लम्बर का काम कराना हो तो मुझसे संपर्क कर सकते हैं। अपना नंबर हमारे कमेंट में भेज सकते हैं और हमारे हस्बैंड प्लम्बर का काम करते हैं। जिसको जिसको कराना है आप करवा सकते हैं काम प्लम्बर का। और ये देखिए हमारे हस्बैंड ने काम किए हैं, जिसकी वीडियो है आप सब लोग देख सकते हैं। बाय बाय। देख सकते हैं कैसे हमारे हस्बैंड ने काम किया है। ये सारे पाइप लगाए हैं जो पानी आने के लिए हैं। ये चैम्बर है और उस पे बनेगा। यहाँ पे सिंक लगा दिए हैं, बेसिंग। अभी छत पर जाएंगे, छत पर का पाइप रोप लगा दिए हैं और लगा दिए हैं, टंके भी लगाए हैं। आप सभी को लगवाना होगा तो बताना ज़रूर कमेंट में। जिसको जिसको करवाना होगा काम कमेंट में ज़रूर अपना नंबर शेयर करेंगे। देखिए कैसे हमारे हस्बैंड मेहनत करके काम किए हैं। जो पाइप को लगाए हैं, ये भी बेसिंग लगाए हैं। फिटिंग का भी काम करते हैं। सारा काम हमारे हस्बैंड कर लेते हैं। जिनको ज़रूरत होगा अपना नंबर डाल देना। बहुत अच्छे हमारे हस्बैंड हैं, प्लम्बर का काम करते हैं। फ्यूचर में कहीं अगर आपको तुरंत आपको पता चल जाए। ठीक है उनका हट जाओ।